I won't comment on this. It's a waste of time for me. It's a waste of time for me. It has, huh? You have is it related to the brand? He's a very intelligent man. He will answer it. No, but it has to be. I'm supposed to speak about the brand, so we'll stick to the brand. But it's a little important. So have you? I may choose not to comment if it's outside the brand. Sure. Yeah. So there have been reports that, you know, in the terms of the Me Too movement, you have taken a strong stand and have decided to drop Vicky Zarana's name in the wake of the allegations that has come against him. Maybe you want to say something about it? Not on this stage. Yes, there is a platform to talk about it, and I totally respect it. But on this stage, I'd like to just speak about the brand that I'm here to endorse. Thank you so much. 2018 has been a great year for you. Two big releases, Parmanu, which is your production, did extremely well. Satyameva Jayate brought all records in terms of box office. How do you see the year yourself, and how do you see 2019 shaping up for you? 2019 is going to be my best year. Perfect. It's fantastic. Okay, let's go to the next question. नहीं शुरू हुई है अगस्त 15 को रिलीज होगी विच इज माई डेट जी आई लाइक टू स्पीक अबाउट द ब्रांड क्योंकि आज बहुत ही स्पेशल ओकेजन हमारे लिए है इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर यू गाइज ऑल्सो आप इसको ट्राई करें नाइस वर्ड है यमी I have Raw releasing next, उसके बाद बाटला हाउस और उसके बाद अनीस भाई के साथ मेरी फिल्म शुरू हो रही है कॉमेडी आई डोंट नो इफ ऑफर्ड वी'ल सी आर यू गोना ऑफर मी दैट रोल तो मैं भी नहीं हूँ सो आई कांट से मच आई एम द एक्टर ऑन दैट सो आई कांट से मच सो एज अ प्रोड्यूसर आई विल मेक फिल्म्स लाइक विकी डोनर मद्रास कैफे परमानु Batla House, that is my space. Because I think today the audience likes content. And I can, as a producer and actor, I can only give content and I enjoy that. If you see Raw or you see Batla House, you'll understand what I'm saying. And I said this about Parmanu also. I said, I'm going to give you content. And you see Raw, you see Batla House. It's so high on content and I'm very, very proud of it. That's what I'll give you. I do not know about box office. I cannot tell you about box office. But I can promise you, you'll walk out saying, it's an honest film. It's an honest film. Super, go on that. So how brand conscious are you? What is the kind of research you do from your team before getting associated with that? Yeah, good question. I endorse brands that I believe in. I won't endorse brands just for the sake of money. Very simple. So if it's this protein cookie, I believe in this brand. I think it's tasty and I think it's healthy. And I think it's nutritious, so I'm endorsing it. You know, there has always been a debate as to whether if a brand goes wrong in the kind of promises that it makes and if the consumers don't find it to be very good, should the celebrity be held accountable for it, the one who is endorsing the brand? Not necessarily unless it's been positioned in a way where the celebrity is giving a wrong message out there. Here we are giving a very clear message. We're giving facts about this. For example, I'm talking about this. We're saying there's no maida in this because there is no maida in this. We're saying there is no trans fat because there is no trans fat. We're saying there's proteins, there's fiber, there is omega-3, there's everything else which actually does exist in this. So what we're telling you is we're not forcing you to have it. We're saying it's a fantastic alternative. Why would you pick up a regular biscuit when you've got a better alternative today and it's tasty? So that's the only... So I think I agree with you at points of time. If a celebrity does not do his homework well, he could be held accountable, but not in this case. Last question. Sir, New Year, what plans are you? Shooting. Nikhil Advani is making me shoot till 31st December, and I'm shooting from 2nd Jan on. Christmas, how will you be seeing? Shooting. Any wishes to the viewers? I'd love to wish the viewers Merry Christmas and a Happy New Year. And I hope everybody works hard. Okay, all right.
energy to do more. बॉलीवुड में रणवीर सिंह, दीपिका, प्रियंका चोपड़ा सभी शादियां कर रहे हैं. अनुष्का, यू हैव स्टार्टेड द ट्रेंड ऑफ वेडिंग एंड वेडिंग सीजन है अभी बॉलीवुड में, तो आप क्या विशेष देना चाहेंगे अपने फ्रेंड्स? ये ट्रेंड ना मेरे बाप मां ने शुरू किया था. इसने तो ना ट्रेंड इसने कैसे कर दिया. अनुष्का ने शादी की तो सब शादी, ऐसे थोड़ा होता है, शादियां तो कब से हो रही हैं. तो रणवीर, दीपिका एंड आपके क्लोज फ्रेंड्स है प्रियंका एंड ऑल, सब शादी सब सब करें माशाल्लाह, बहुत अच्छा. मैं क्या करूँगा उनकी शादी पे, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, मैं क्या करूँगा यार. वो करेंगे शादी, वो मजे करेंगे, वो करेंगे बच्चे, मैं क्या करूंगा. मैंने जो करना था कर चुका हूँ. आप जा रहे हो शादी पे? बार बार शादी करता रहूं, ऐसे थोड़ा ना होता है. अनुष्का, आप क्या कहेंगे? यू हैव स्टार्टेड द जो ट्रेंड तूने शुरू किया था, होता इट्स लाइक एक ऐसा करते हैं, एक ऐसा करते हैं. मैंने ना एक साइट पे देखा हुआ है, क्या कहते हैं, ए और ने फॉर द ट्रेंड, ये और ने. तो जो इसने ट्रेंड शुरू किया है उसके लिए ये, किनके ये बोलो सब. इसने जो ट्रेंड शो किया है, शुरू किया शादियों का, इससे पहले जो एग्जिस्ट नहीं करता था. और तुम लोग कैसे पैदा हुए मुझे पता नहीं, बट सब बोलो ने ने ज्यादा है. तो तेरा ट्रेंड फ्लॉप हो गया. आई थिंक व्हाट शी मींस द लेडी इज दैट अनुष्का'स वेडिंग वाज सो ब्यूटीफुली एंड क्लासली डन दैट इट री इंस्पायर्ड अस ऑल इन लव अगेन. एंड आई एग्री विद व्हाट यू आर सेइंग, बिकॉज़ आई रिमेंबर व्हेन आई सॉ दैट पिक्चर I got all sentimental and I was like, wow, yeah, that's so nice. And I know everyone felt that way because it was, there was so much beauty in that one picture. Everyone was looking at it and feeling that they were reminded of love again, you know, in that moment. No, you're right. I also felt it. Maine bhi dekha, main kaha Virat Kohli se meri shaadi honi chahiye. Hi, Shahrukh, Sana from Indian Express. Serious note. Shahrukh, Sana Dipika from Indian Express is going okay. to start what? A new sir. Journey. And Shahrukh, on a very serious note. One question. One. Sir, choose one question. My love. My love to Dipika. Baby, main samajh gaya beta, main samajh gaya. Mujhe darao mat, darao mat mujhe. डराओ मत मुझे, मैं समझ गया आप सर आप पूछ रही हैं. मैं सब सुन रहा हूँ. पहले मैं दीपिका और रणवीर को विश कर दूँ, गॉड ब्लेस देम एंड हैप्पीएस्ट एंड गुडनेस टू देम. आई थिंक वी रियली एंड जेन्युइनली आई विल से इट, बिकॉज मेरे लिए ये ना बहुत कमाल की. और मैं अभी बात कर रहा था एक दिन करुणा से और पूजा से, मैं बात कर रहा था कि ये श्रीदेवी जी, माधुरी जी, उनकी शादी हुई एक, जो मेरा फर्स्ट यू नो द पीपल हु गेव मी अ चांस टू एक्ट विद देम. एंड देन I have only flowered as an actor, as a star, because of the love these ladies have given me. And then the second generation came along who've got married. And now this is the third set of ladies who are getting married. And I get really, really emotional when they get married. Just the other day, I called Deepika also. And I want to give them a hug and say, God bless you and be as happy as I've been in my married life. And my love to Deepika and Ranveer. And we'll all be there celebrating as and when they call us. Because, yeah, but really, lots of love to them, and I've known Deepika. As a matter of fact, both these ladies started their career with me. Debuts. So that becomes even more special for me when they get married. मैं पाल पोस कितना बड़ा करता हूँ, फिर शादी करके चले जाती हैं. But God bless her and God bless Ranveer. Yeah. Okay, one. Oh, ladies and gentlemen, बाहर भी लोग वेट कर रहे हैं. One more question. One. Young days means? तेरी क्या उम्र है? दाढ़ी को डाई किया ना तूने? डाई किया ना दाढ़ी तूने? फिर क्या बोल रहे तुमसे यंग एज यंग एज? हाँ अब बोल रहा है कॉलेज डेज अभी. हाँ अब्बू बुढ़ा है ये. दो सवाल हैं, मैं आप दोनों से इंडिविजुअली पूछना चाहता हूँ. कटरीना, आई हैव सीन यू प्ले सो मेनी रोल्स, लेकिन ओके खूबसूरती छुपी रहे, अच्छा थोड़ा लगता है यार.
How is it to play your own profession on screen? What you are in real life, wo real life se real life pe leke aana, wo mushkil tha, wo was just like a walk in the park. Sir, aapka ek, yes ma'am, aapke ek second. Okay, wait, we'll come to the lady and then we'll come to you, sir. No, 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 just stand up one second. Sir, ye jacket fit kaise aa gayi aapko? Yeah. Sir. That's it. Shah Rukh on your right. Viral picture. शाहरुख जी जब से फिल्म जीरो का टीजर आया है तब से हमारे सोशल मीडिया पर जो भी इंडियन क्रिकेटर जो है जीरो पर आउट होता है उसकी ट्रोलिंग की जाती है कि क्यों भाई आप जीरो को प्रमोट कर रहे हैं क्या. आपसे ऐसे जानना चाहूँगा कि वो ऐसे कौन से इंडियन क्रिकेटर हैं जिसे आप चाहेंगे कि ये जीरो पर आउट हो और थोड़ा सा और प्रमोशन हो हमारी फिल्म जीरो का. सर दिस इज फिजिक्स एंड मैथ्स मिक्स टुगेदर. मैं जिस जगह पर मैं बैठा हूँ अगर मैंने इंडियन क्रिकेटर की छोटी सी भी कोई बात ऐसी बोली जो गलत है यहीं से तमाचा आएगा करके ऐसा. मालूम है कहाँ बैठा हूँ मैं? तो शर्म नहीं आ रही है सवाल करते. जानता कौन है ये? इसीलिए तो पूछा. ये मिसेस क्रिकेटर हैं और इनके सामने हम इंडियन क्रिकेट की कोई भी टीम की बात को छोटा कह सकते हैं? शर्म आनी चाहिए तुझको. Maybe we move to our next question. Can we all, okay, listen, ladies and gentlemen, can we also stick to the questions of the film? तुम आजा, इनका भी लो, हाँ, ऐसा बीच में ही रखो. Roll कर रहे हो? Yeah, roll sir, roll. Start. So we are here for the movie मौसम इकरार के दो पल प्यार के. मुझे, मैं आपको सच बताती हूँ, जहाँ प्यार मिलता है, जहाँ इज्जत मिलती है, मैं वहाँ ज़रूर जाती हूँ. और मैं राखी सावंत कभी ये नहीं सोचती अरे बड़े स्टार का प्रीमियर है या बड़ी फिल्में हैं तो ही जाऊँ. क्यों? फिल्में होती है, कुछ कोई स्मॉल बजट की होती है, कोई बिग बजट की होती है. प्यार को लेके कुछ जिंदगी में हो रहा है क्या? प्यार होने वाला है या हो चुका है या कोई है जो प्रपोज कर रहा है? प्यार तो मुझ में कुट कुट के भरा हुआ है. आपको कौन? बहुत प्यार है. दुनिया प्यार करती है आपको? कोई ऐसे जो आजकल सबसे ज्यादा प्यार मुझे तनुश्री कर रही है. उसका प्यार बहुत उमड़ रहा है मुझ पर, पता है कि नहीं आपको? इतना उमड़ रहा है उसका प्यार मुझ पर. ओह गॉड. वैसे मैं सबसे प्यार करती हूँ, मेरी बॉलीवुड से तो मैं बे इंतहा प्यार करती हूँ. और मैं कभी किसी हमारी फिल्मों को कैटेगरी में नहीं डालती हूँ. सलमान खान, शाहरुख खान, अमिताभ जी हर जगह नहीं पहुँच सकते. अगर हर जगह हर फिल्मों में वो रहे तो नए कलाकारों को कब मौका मिलेगा? बॉलीवुड सबके लिए है. सबके लिए, ये भी नए कलाकार हैं, ये इंडिया गॉट टैलेंट के ये लोग भी फाइनलिस्ट है, इतना बढ़िया परफॉर्म करते हैं. हमने, मैं बॉलीवुड में आई तो स्टार्टिंग में तो मेरा भी कोई नहीं था, बट अपनी एक पहचान बनाई, अपनी कहते हैं ना कि यहाँ पे आके एक पहचान बनाई. ऐसा कोई स्टार नहीं होगा जिसके साथ मैंने काम नहीं किया होगा. रणवीर सिंह से लेकर रणवीर कपूर से लेकर आमिर, सलमान, सबके साथ मैं तो नहीं थी ना एक टाइम पे. तो इस दुनिया में आप कभी नहीं बोल सकते कि कौन नया कलाकार कौन सा बड़ा स्टार बन जाएगा, किसकी किस्मत किसको कहाँ ले जाएगी. हमारे मोदी साहब भी तो चाय बनाते थे, किसने सोचा था कि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे? कितनी मेहनत करी उन्होंने. आई रियली प्राउड ऑफ हिम. ओके, रणवीर सिंह का जैसे आपने नाम लिया, शादी होने जा रही है उनकी दीपिका के साथ, क्या कहना चाहेंगे, क्या शुभकामनाएं? सो एक्साइटेड रणवीर, तुम्हारी शादी हो रही है एंड दीपिका से हो रही है, दिस इज शॉकिंग. जब हमने सोशल मीडिया पे देखा कि आपने ग्रीटिंग कार्ड भेजा सबको, वाओ, मैं तो इतना नाच रही, मैं मेरे फ्रेंड्स हम लोग तो बहुत खली वली हो गया दुनिया से मेरा, ये हम लोग डांस करने वाले हैं. गुड लुकिंग अच्छे कपल साथ में दिखते हैं और वो मैरिज कर रहे हैं तो ये तो बहुत, कभी नहीं देखा था कि दो सितारे मिलते हैं.
दो हंसों का जोड़ा, पहली बार ऐसा देखा कि दो सितारे दो हंसों का जोड़ा, दोनों ही ब्यूटीफुल, दोनों ही टैलेंटेड स्टार्स, वाओ, गॉड ब्लेस देम। एंड वी आर वेटिंग उनके नेक्स्ट साथ में मूवी कौन से आने वाली है। Exactly. वो तो है शादी के बाद या शादी से। मैं सबसे पहले ये तरस रही हूँ कि दीपिका दुल्हन के ड्रेस में कैसे लगेगी, वो किसके ड्रेस पहनेगी दुल्हन का, मतलब सो एक्साइटेड हूँ कि वो किसका लहंगा पहनेगी, मतलब जो ब्राइडल कॉस्ट्यूम्स है। एंड रणवीर आप कैसे तो लगने वाले हो मामले में इतना जाने जाते हैं। बट रणवीर के लिए मैं डिज़ाइन करना चाहती हूँ एक ऐसा शादी का जोड़ा जो हर कोई देखता रह जाए। आप कब शादी करना है? राखी जी से शादी करेगा ना बहुत खुश नसीब होगा। वो ढूंढना पड़ेगा सबको। ईशान कह रहा है ये देखिए मेरे दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं अभी तो ये भी हो गए हैं, ये ढूंढ ही रहे हैं। मैं सोच रही हूँ स्वयंवर पार्ट टू करने के लिए और बहुत जल्द गुड न्यूज दूंगी। Okay. इस बार शादी जरूर करूंगी।